आज मैं आपको एक अनोखी और प्रभावी घरेलू सिरप बनाने की विधि बताने जा रहा हूँ, जो खांसी को कम करने में मदद करती है। बस आपको चाहिए प्याज और शहद। प्याज को छोटे टुकड़ों में काटें और एक बर्तन में डालें। फिर उसमें शहद मिलाएं। इसे कुछ घंटों के लिए छोड़ दें ताकि प्याज का रस शहद में मिल जाए। जब यह तैयार हो जाए तो 1 चम्मच इस सिरप का सेवन करें। प्याज में प्राकृतिक एंटीबायोटिक गुण होते हैं और शहद गले को सुकून देता है। यह सिरप न केवल खांसी को कम करता है, बल्कि इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाता है। तो अगली बार जब खांसी परेशान करे, इस सरल उपाय को आजमाएं।